नमस्कार, प्रणाम। जैसा कि कोरोना रूपी महामारी चल रही है, उसके अंदर अगर आपको नज़ला ज़ुकाम होता है तो उसकी रोकथाम के लिए आपको एक उपाय बताता हूँ। ध्यान से सुन लीजिए। आपको क्या करना है कि एक छुआरा लेना है। छुआरा ये होता है, ये देख लीजिए मोबाइल पे। इसको छुआरा भी बोल देते हैं, खारक भी बोल देते हैं। और ये इसको मुंह से तोड़ना है और तोड़ के इसमें से गुठली बाहर निकाल देनी है। और ये किशमिश होती है, ये किशमिश के 5 दाने उसके अंदर फिट कर देने हैं। फिट करके दोनों को जोड़ करके और मुंह में चबाएंगे, अच्छी तरह चबाएंगे, अच्छी तरह चबाएंगे। जब आपका मुंह पानी से, लार से भर जाए, तब उसको अंदर जाने देना है। ये लगातार 30 दिन करना है। इससे आपका नज़ला जुकाम कितना भी है, अगर आपके अंदर जमा भी है, वो भी आपका निकल जाएगा। ये आपको 30 दिन लगातार करना है। इससे आपका नज़ला जुकाम, गले में खराबी और छाती में जो भी जाम है वो खुल जाएगा।